नमस्कार के साथ भारतीय देसी नुस्खे नंबर 1 में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम आपकी सेवा में फिर हाजिर हैं एक नई जानकारी, एक नए घरेलू नुस्खे के साथ। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं अक्सर रात को आने वाले खर्राटों के बारे में। पार्टनर के खर्राटों से रहते परेशान तो शहद का ये घरेलू नुस्खा देगा आपको 2 दिनों में राहत। रात भर पार्टनर के खर्राटे अगर आपकी नींद के दुश्मन बन गए हैं, जिसकी वजह से आपकी सुबह बेहद थकान भरी होती है, तो शहद का एक घरेलू नुस्खा आपका खोया हुआ सुकून लौटा सकता है। ये नुस्खा न सिर्फ आपको खर्राटों से मुक्ति दिलाएगा, बल्कि अच्छी नींद लेने की वजह से आपकी सेहत भी बनाए रखने में आपकी मदद करेगा। बहुत ज्यादा थकान या बंद नाक की वजह से खर्राटे आते हैं। ऐसे में खर्राटे लेने वाले व्यक्ति के पास सोने वाले व्यक्ति की नींद खराब होती है। अगर आपके साथ भी ये समस्या रहती है तो इस अचूक नुस्खे का इस्तेमाल करके आप 2 दिनों में इस समस्या से छुटकारा पा सकते हैं। खर्राटे से हमेशा के लिए छुटकारा पाने के टिप्स आपकी स्क्रीन पर ये रहे। नंबर 1, शहद। 1 कप गुनगुने पानी में 1 चम्मच हल्दी और 1 चम्मच शहद मिलाकर अच्छी तरह घोल लें। रोज रात को सोने से पहले इस पानी को पिए। ऐसा करने से आपको कुछ ही दिनों में इस समस्या से छुटकारा मिल जाएगा। नंबर 2, इलायची। रोज सोने से पहले गुनगुने पानी में इलायची या इसका पाउडर मिलाकर पिए। ऐसा रोज करने से खर्राटे की समस्या दूर होती चली जाएगी। नंबर 3, हल्दी को अधिकतर समस्याओं का रामबाण इलाज माना गया है। रोज सोने से आधा घंटा पहले हल्दी वाला दूध पीकर सोने से खर्राटे से आराम मिलता है और ये समस्या धीरे धीरे आपकी जिंदगी से दूर चली जाएगी और आप रात भर सुकून की नींद सो पाएंगे। नंबर 4, पुदीना। सोने से पहले पानी में पुदीने के तेल की कुछ बूंदें डालकर गरारे करें। ऐसा करने से नाक के छिद्रों की सूजन कम होती है और सांस लेने में आसानी होती है। आप चाहें तो नाक के पास पुदीने का तेल लगाकर सो भी सकते हैं। इससे आपको खर्राटों से राहत मिलेगी। नंबर 5, खर्राटों से निजात दिलाने के लिए ये भी नुस्खा बहुत कारगर है। आप सोने के लिए जब भी पलंग पर जाएं तो सिर के नीचे तकिया न लगाकर सीधे पलंग पर सोएं। इससे आपको खर्राटों से निजात मिल जाएगी। दोस्तों, अगर ये उपाय आजमाने के बाद भी आपकी खर्राटों की समस्या बनी रहती है तो अपने किसी अच्छे चिकित्सक की परामर्श अवश्य लें। आज के वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको कैसा लगा इसके बारे में आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कीजिएगा। और हाँ, हमारा YouTube चैनल भारतीय देसी नुस्खे नंबर 1 अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब अवश्य करें। अगले वीडियो में फिर मिलते हैं, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। इसी के साथ जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, गुनगुनाते रहिए और हमेशा भारतीय देसी नुस्खे नंबर 1 के साथ जुड़े रहिए। दोस्तों, चैनल पर टाइम निकाल कर आने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और आभार। थैंक यू।